बिसम अल्लाम व्यूअर्स वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल उमर फूड रेसिपीज़ आज हम चावलों का इस्तेमाल करते हुए बहुत ही मज़ेदार कबाब बनाएंगे घर में अक्सर चावल बच जाते हैं तो हम उन बचे हुए चावलों को इस्तेमाल में लाएँगे और बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनाएंगे और देखने में कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि हमने चावलों के कबाब बनाए हैं बहुत ही मज़ेदार बनते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने दो आलू लिए हैं इनको मैंने बॉयल करके मैश कर लिया था मैश करने के बाद ये मेरे पास एक प्लेट चावल है छोटी प्लेट है ये देखें इसको मैंने पीस ले लेना है इस पीस के इसको ऊपर डाल देना है इसके बाद हम इसमें एक छोटी प्याज की हुई ऐड करेंगे तीन से चार हरी मिर्चें जो थीं वो मैंने बारीक चाप की हुई वो इसमें ऐड की हैं और इसमें भी जाएगा वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन टेबल स्पून इसमें जाएगी हल्दी और वन टेबल स्पून ही इसमें मैं जो है नमक ऐड करूँगी वन टेबल स्पून मैं इसमें पिसा गरम मसाला ऐड किया है और वन टेबल स्पून इसमें साबा जीरा ऐड किया और वन टेबल स्पून इसमें मेथी कुछ मेथी जाएगी सारी चीज़ों को मिक्स करके अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से इसको यकजान कर लेंगे सारी चीज़ें और ये देखें अच्छे से इसको मिक्स कर लिया मैंने अभी इसके कबाब बना लेंगे हाथों को ऑइल कर लिया है मैंने अभी मैं इसके कबाब बना लूँगी मैं इसकी गोल्ड किया नहीं बना रही इसको मैं लंबी शेप दूँगी जैसे हम सीख कबाब होते हैं इस तरह शेप दूंगी आप चाहें तो आप गोल शेप भी दे सकते हैं बिल्कुल टिक्की तरह ये देखें इस तरह मैंने इनको शेप दे ली है बहुत ही परफेक्ट लग रहे हैं और ये बिल्कुल भी टूटेंगे नहीं ये देखें कितनी आसानी से बन गए हैं और बिल्कुल भी क्रैक्स नहीं अंदर बिल्कुल से सॉफ्ट से बन गए इसी तरह बाकी सारे भी मैं बना लूँगी अगर आप वीडियो वॉच करते करते यहाँ तक पहुँच गए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर किया करें और प्यारा सा कमेंट टुब, कमेंट बॉक्स में ज़रूर किया करें ताकि हमें पता चल सके कि आप हमारी रसी कहते हैं ये देखिए मैंने सारे इसी तरह रेडी कर लिए हैं और अभी इसका तरीका आपसे शेयर करते हैं इनको फ्राई कैसे करना है इनको हम बहुत क्रिस्पी बनाएंगे इसके लिए हम लिए मैंने वन कप बेसन है इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी इसका पेस्ट बना लूँगी अच्छे से गुटली ख़त्म करके इसका पेस्ट बना लेंगे उसके बाद इसमें मैं डालूँगी वन टेबल स्पून नमक और वन टेबल स्पून इसमें साबुत ज़ीरा ऐड करेंगे इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे और एक समूथ सा हमें पेस्ट चाहिए इसकी कोटिंग के लिए ये देखिए इस तरह ना ही बहुत गाढ़ा है ना ही बहुत पतला अभी ब्रेड क्रम्स का यूज़ करेंगे हम ब्रेड क्रम्स हमारे घर के हैं होम मेड हैं घर के बने हुए हैं आप इसकी रेसिपी भी ज़रूर शेयर करेंगे इन कभी और अभी ये जो मैंने कबाब बनाए थे इसको मैंने पहले बेसन में डिप किया है फिर मैं इसको ब्रेड क्रम डिप कर रही हूँ अच्छी तरह से सारी साइडों से इसको कोटिंग देंगे और ये देखें ये परफेक्ट इसकी कोटिंग रेडी है इसी तरह सारे जो मैंने कबाब हैं वो रेडी कर लिए हैं ये देखें सारे कबाब रेडी कर लिए अब इनको फ्राई करते हैं फ्राई करने के लिए मैंने लिया है तकरीबन दो कप के करीब ऑयल गरम करने पर इसमें सारे कबाब जो हैं वो मैं ऐड कर लूँगी ये देखिए बहुत ही आसान रेसिपी है बच्चे भी बना सकते हैं बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा एक साइड को कलर आ गया दूसरी साइड लग चेंज करेंगे इससे ये होता है कि कबाब जो होते हैं वो टूटते नहीं हैं अगर आप कच्चा एक साइड से कच्चा उसका साइड चेंज कर दें तो वो टूट जाते हैं दोनों साइड में उपका लेने के बाद मैं इन्हें डिश कर लूँगी और जो हमारे बाकी कोफ्ते रह गए हैं कबाब जो बाकी रह गए हैं वो भी हम इस तरह फ्राई कर लेंगे तो में याद रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़